हेलो दोस्तों, आज हमारी मुर्गी का 14वां दिन है सेवा पर बैठी हुई। और ये वाइट वाली मुर्गी का 3रा दिन है। और अभी मैंने इनको पालक, चकचुंदर, सलगम और मूली के पत्ते डाले हैं और साथ में पालक भी डाली है। ये अच्छी तरह से इधर वाली खा रही है और वो भी उधर खा रही है, उसको भी उधर डाला हुआ है पास में। धन्यवाद दोस्तों, आगे मिलते हैं।